उड़ ना सकी चढ़ी। हेलो एवरीवन, वेलकम टू एनी गेम ब्लॉग। सबसे लोग कैसे आए हो आप? सही होंगे। तो भाई आज लेके आ चुके हैं ये वाली कार को, लेमोनेस्ट कार ड्राइविंग। भाई नंबर प्लेट भाई देखो यार, मतलब पर्पल कलर की है, स्मोक कलर देखो, पर्पल कलर है ना। ये देखो स्मोक कलर भी पर्पल थोड़ा सा है। ठीक है तो भाई चलते हैं, लेफ्ट स्टार्ट भाई इसकी स्पीड देखो यार, 300 भाग जा रही है। वो तो कुली में, मतलब कि मान लेते हाईवे रोड में भाई 300 नहीं भाग पाती, भाग जाती। भाई ये तो कुलिये में ऐसे है, छोटे से रोड में 300 भाग जा रही है। तो भाई एयरपोर्ट एंट्री कर चुके हैं, तो लेफ्ट स्टार्ट अगेन। चलो चलते हैं। भाई यार ड्रिफ्टिंग है यार, इस पे तो अलग ही चलती है यार, आराम से। भाई टॉप स्पीड देख ही नहीं भाई मैं, 321 से 321 321। सात किलोमीटर तो वैसे ही भाग जा रही भाई, एवरेज है इसका 6 का हो गया भाई एवरेज। भाई कैसा है ये? ऐसा है तो 5 स्टार। ओ भाई किस क्रैशेस खा गई गाड़ी। गाड़ी तो और जैसी लगती है, और जैसी होंडा ही और पूरी वैसी लगती है बिल्कुल। चलो गाइस, हे भाई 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 चल भाई, ये अपनी कंपनी की गाड़ी देख लियो कि 3.5 को दूंगा। ये ले एंट्री ओनली, बस भाई हम पार्किंग भी कर सकते भाई। ले भाई तू मेरे चक्कर में और फंस गई। सॉरी और नहीं है भाई, लग्जरी है। कॉल ले, मजा आ गई। ले ये क्या है बे? ये गई भाई, ये गाड़ी घुस गई गाड़ी। ले चलो भाई चलते हैं, बहुत ठोका ठोकी हो चुकी है। दूसरे एयरपोर्ट एंट्री पे जाते हैं, पार्किंग में जाते हैं एयरपोर्ट की। ले भाई आ चुके हैं, चलो ऊपर जाएंगे। अब ऊपर ऊपर ठोकेंगे सबको। ओ भाई ठोक दिया ऊपर। ये मिनी कूपर मुड़ गई भाई, मिनी कूपर। हमें दिख तो नहीं रही जगह, लेकिन उसका देंगे हम। भाई क्या है भाई ये? हाय ये तोड़ दिया, तोड़ भाई, बहुत ही टेस्टी होगा। चलो भाई ड्रिफ्टिंग मोड ऑन। चलो गाइस,
ड्रिफ्टिंग बहुत ही स्मूथली यार, अच्छे से चलते हैं मतलब। ओ भाई क्या ऊपर से हालचाल ले रही भाई, ये तो ये भाई हमने देखा लिटरली भाई, क्या लग रहा था यार। ऊपर से सीधा नजारा देख रहा, एरोप्लेन के ऊपर से गई थी, ऐसा लग रहा जैसे एरोप्लेन चल रहा हो, मतलब क्या एरोप्लेन चला रहा मैं। ओ भाई एक बार और देखना चाहता भाई, अच्छी स्पीड में थी वो 300 की, और पूरी फुल स्पीड होती तो क्या होता यार, उड़ जाती। भाई एरोप्लेन के पंखों से निकल गई। खिचड़ी गाड़ी पे नंबर प्लेट भी अच्छा गाड़ी। देखो तो गाइस हम आ चुके हैं ऑफ रोड रोड पे। गाइस आ चुके हैं हम हाईवे पे। हाईवे पे क्या स्मूथ चल रही है भाई, मजा आ रही है। अभी आ रही है यार, हाईवे है भाई, क्या दौड़ रही है भाई, आराम से ये पीपी बाय पीपी करते हुए जा रही है। बस सायरन लगाओ तो ना बस के जाती भाई। भाई चलो क्या होगा भाई। यहाँ पे जी टर्न कर देते भाई। इससे अच्छा नहीं हो पाता यार, वो लैम्बोर्गिनी तो भाई ऐसे दौड़ सकती है और मैंने करा है, मस्त करा है।
परफेक्ट। तो आई हो आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। सबका बाय बाय, लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।